सो हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेके आया हूँ कफ सिरप। जैसे को भी सूखी खांसी वगैरह होती है तो उसके लिए बेनाड्रिल के नाम से आती है, कंपनी है बेनाड्रिल। और उसके अंदर ये जो साल्ट होता है डिप्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड आता है, इसके अंदर अमोनियम क्लोराइड होता है, सोडियम सिट्रेट आता है और इथेनॉल सिरप आती है और बेनाड्रिल के नाम से आती है। बहुत अच्छा, सूखी खांसी वगैरह कुछ हो तो इसमें आप आराम से ले सकते हैं। जैसे ये फ़ोटो आप देख सकते हैं, ऐसे आप बेनाड्रिल कफ सिरप आती है। तो सूखी खांसी जैसी भाई बहन को है तो आप इसे एक बार ज़रूर से ट्राई करें। इसे सुबह शाम ले सकते हैं और इसको लेने के बाद ऊपर पानी नहीं पीना है आपको आधा घंटे के लिए। धन्यवाद।